हर दिन बस स्टैंड पर एक कुत्ता चप्पल चुरा लेता था। कभी किसी की दाईं चप्पल, कभी बाईं। लोग हंसते थे, डांटते थे, पर कोई नहीं समझा क्यों। फिर एक दिन एक बूढ़ा आदमी उसी चप्पल को देखकर रुका। उसकी आंखों से आंसू बह गए। यह चप्पल मेरे बेटे की थी, उसने कहा, जो साल भर पहले यहां से ट्रेन पकड़कर गया और कभी वापस नहीं आया। वही उस कुत्ते का मालिक था, और यह कुत्ता हर रोज किसी न किसी से चप्पल चुराकर उसी की याद में वापस वही जगह पर लाता था। शायद उसे लगता था चप्पल देखकर वो लौट आएगा। कभी कभी एक चप्पल भी यादों का घर बन जाती है।